अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो है हम बात करने वाले हैं खांसी और ज़ुकाम का आप जो है घर में इजीली कैसे इलाज कर सकते हैं। उसके लिए आपने करना क्या है, अदरक वाली चाय जो है ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे ज़ुकाम जो है वो कम होता है। उसके अलावा नीम गर्म पानी से गरारे करें ताकि आपका गला साफ़ रहे और आपको जो है खांसी ना आए। उसके अलावा विटामिन सी और फ्रूट वगैरह आप जो है यूज़ कर सकते हैं। ये जो है सेहत के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद होते हैं। विटामिन सी में जो है कैल्शियम मौजूद होता है जो कि ज़ुकाम को कम करने के लिए भी मौसर होता है।